अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू आर के सफ़ी वीडियोज़ यूट्यूब चैनल। जी दोस्तों, कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह सब खैरियत से हों। तो जी हम आ गए एक और ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत वीडियो की था। ये है मलके कोसार वादी गुलजार मरी और मरी के खूबसूरत मनाजर, मरी का खूबसूरत मौसम। आज है 17 मई 2025। कल 16 मई को मरी में अच्छी बारिश हुई है। इसके बाद मौसम इंतहाई खुशगवार और आज भी मौसम अच्छा ही था। धूप के बाद थोड़ी थोड़ी गर्मी मरी में भी शुरू हो चुकी है। जब धूप निकले शाम और सुबह के टाइम अलबत्ता मौसम अच्छा होता। तो ये खूबसूरत मनाजर मरी के आज के नहीं है, पिछले दिनों जब ये बारिश हुई थी उस वक्त के मनाजर। ये हम आए हैं अभी जीका गली के खूबसूरत मनाजर आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ये वीडियो भी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर